रात का समय था और टॉमी अपने कमरे में सोने वाला था। अचानक उसने खिड़की से अजीब सी आवाज सुनी, कुक कुक। वो डर के मारे पलटा। उसके खिलौनों की शेल्फ हिल रही थी। टॉमी ने देखा, उसकी छोटी टेडी बेयर खुद से घूम रही थी। टॉमी ने धीरे से कहा, तुम कौन हो? तभी टेडी मुस्कुराई और बोली, डर मत, मैं रात का दोस्त हूँ। टॉमी ने राहत की सांस ली। वो समझ गया कि कभी-कभी डर केवल खेल और कल्पना का हिस्सा होता है।